हमारी आज की वीडियो बहुत अहम है, कम से कम मेरे लिए तो बहुत ही अहम और बहुत खास भी। आज की इस वीडियो में कोई तफसीर नहीं, कोई मेरी बात नहीं। आज की वीडियो में पीर रूमी के मैंने वो सारे शेर एक जगह जमा करने की कोशिश की है जो उन्होंने मोहब्बत पर, तसव्वुर इश्क पर कहे हैं। आज मैं तसव्वुफ रूहानियत की नेचर नहीं बताऊंगा, आज मैं वो दरवाज़ा आप लोगों के सामने रख दूंगा कि जिसकी उस तरफ तसव्वुफ है और इस तरफ दुनिया है, जिसकी एक तरफ हकीकत है दूसरी तरफ ड्रामा है, जिसकी एक तरफ तुम हो और दूसरी तरफ तुम्हारे बारे में तुम्हारा एक तसव्वुर, जिसकी एक तरफ अना है और दूसरी तरफ तुम्हारा हकीकी सेल्फ, तुम्हारी हकीकत। मुर्शिद रूमी के लाखों शेर अगर आपके लिए समझने मुश्किल हैं तो सिर्फ आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी है। ये लफ्ज जो आज आप सुनेंगे ये काफ़ी है, ये सवाल है ना जवाब है। आप भी इस पर सवाल ना कीजिएगा ना जवाब चाहिएगा, बस इसको सुन लें और जितनी ज़्यादा बार सुनें उतना मौलाए रूम के ये शेर आप में ज़्यादा गूंजेंगे। ये लफ्ज़ जिस वक्त खामोशी में ढल गए आप रूहानी बेदारी को ढूंढने से रुक जाएंगे, क्योंकि आप फिर खुद ही रूह होंगे, रूहानी एंटिटी। आइए सुनते हैं मौलाए रूम के वो सारे अशार जो उन्होंने इश्क पर कहे। मौलाए रूम मुर्शिद बाकमाल कहते हैं, कब तक भागोगे इस दुनिया के अपने ही तराशे ड्रामे के पीछे, कितनी दूर तक भागोगे, देखते क्यों नहीं हो, वो देखो मोहब्बत तुम्हारी मुंतजर है, बाहें खोले खड़ी है मोहब्बत, जो ये जान लेने का नाम है कि मैं और तू एक सराब है, ये कायनात एक वहदत है, एक कुल है, अना का सराब इस वहदत में तकसीम का माया जाल फैलाता है। मैं ये हूं, मैं वो हूं, कब तुम इस चक्कर से मावर आ जाओगे, ये मैं और ये तू ही तो वो अजियत है जो तुम्हें इश्क की लज्जत से महरूम कर रही है। क्या तुम मोहब्बत से भाग रहे हो बस इसलिए क्योंकि एक बार तुम्हें इसमें धोखा मिल चुका है? अगर ऐसा है तो यकीन मानो अभी तुमने इश्क के बारे में कुछ भी नहीं जाना, बस इतना जाना है कि ये एक लफ्ज़ है जो ऐन शीन काफ से मिलकर बना है। मोहब्बत को जाना ही भला कैसे जा सकता है, मोहब्बत तो हुआ जा सकता है या फिर इश्क उसकी जबान से सुना जा सकता है कि जिसने मोहब्बत की ना हो मोहब्बत को जिया हो। मोहब्बत कोई कहानी नहीं है, मोहब्बत कोई खेल नहीं है, ये तो एक मूसलाधार बारिश है, ऐसी मूसलाधार बारिश कि कोई भी इसमें भीगे बिना नहीं रह सकता। मोहब्बत एक जलता अलाव है, जब ये भड़कता है तो महबूब के सिवा हर चीज को जलाकर राख कर देता है। मोहब्बत इस कायनात की रूह की रूह की रूह है, मोहब्बत आगाज है और मोहब्बत ही अंजाम, मोहब्बत अब्दियत का इस्तारा है, लाहत हमेशा हमेश, मोहब्बत इस कायनात की सबसे ताकतवर अक्सीर है, हर मर्ज का इलाज, हर दुख का मदावा, हर दर्द का दरमा। ये दुनिया में जो भी हारमनी है, जो भी बैलेंस है, इसका काज भी मोहब्बत है, इसका इफेक्ट भी मोहब्बत है। मोहब्बत इनकलाब की कीमिया है, हर बीमारी की दवा। इंसान जब मोहब्बत हो जाता है तो वो मोहब्बत के सिवा कुछ और करने की सलाहियत ही खो देता है। तुम लोगों ने मोहब्बत करनी और पानी सीखी है, मोहब्बत होना नहीं सीखा। जब तुम मोहब्बत हो जाते हो तो जैसे फूल खुशबू के सिवा और कुछ नहीं दे सकता, सूरज रोशनी के सिवा और कुछ नहीं दे सकता, इसी तरह तुम भी मोहब्बत के सिवा और कुछ न दे सकोगे।
इश्क ताकत है, इश्क मिरेकल है, इश्क मुजजा है। इस दुनिया में जहां तुम्हें जिंदगी का दिल धड़कता नजर आ रहा है, उसकी बुनियाद तक जाओ, देखोगे कि वहां मोहब्बत है। मोहब्बत ग्रेस है, वकार तमकनत। तुमने इश्क में डूबे इंसानों को कभी गौर से देखा है? उनकी हर हरकत हर अदा में एक अजीब किस्म की शान होती है, एक शान बेनियाजी, एक तमकनत, एक ग्रेस। इश्क एक ऐसा मोती है जो समंदरों की शान बढ़ा देता है। इश्क सोने की कान है, मोहब्बत छुपा हुआ खजाना है। इश्क आग है, ऐसी आग जिसे कुछ भी कभी भी बुझा नहीं सकता। जो भी इस दुनिया में हसीन है, उसे हसीन एक ही चीज बना रही है, मोहब्बत। खुदा के जो भी राज इस दुनिया पर आज तक खुल सके हैं, वो मोहब्बत ने खोले हैं। इश्क अजनबी है और इसकी जबान भी अनजानी है। इश्क वो जबान है जो न बोली जा सकती है, न सुनी जा सकती है, क्योंकि इश्क वो हालत है जिसमें बोल कर बताना मकरूह है। इश्क तो खामोशियों के खला में बोलता है। तुम और तुम्हारी इस दुनिया के दरमियान एक पुल है जिसका नाम है मोहब्बत। अपने मादी वजूद के पहले दिन से आज तक की पूरी जिंदगी उठाकर देखो, एक ही धागा है जो तुम्हें दुनिया के साथ जोड़े हुए है। उस धागे का नाम है मोहब्बत। मोहब्बत खौफ के समंदर में बेखौफ जजीरा है। जिंदगी सुख है और इसमें दुख का तख्लीक करने वाला जज्बा सिर्फ एक है, खौफ। मगर जो जिंदगी के साथ इश्क की बुनियाद पर राब्ता उस्तवार करता है, फिर वो हर खौफ से आजाद हो जाता है। खौफ और आशिक का कभी मिलन नहीं होता, क्योंकि आशिक का जिंदगी से रब्त इतना गहरा होता है कि खौफ के चोर की उसमें घुसने की गुंजाइश नहीं रह जाती। इश्क एक ऐसा जज्बा है कि जो तुम्हारा बुनियादी वजूद है। मोहब्बत तुम्हारी एग्जिस्टेंस है, बेलौस और मेहरबान जज्बा। मोहब्बत खुशकिस्मती और खुशहाली का खजाना है, दिल के फूल का पूरा खिल जाना है। मोहब्बत खुदा के जमाल का आईना है। मोहब्बत खुदा की नेमतों में सबसे बाला व आला नेमत है, मोहब्बत। मोहब्बत खुदा की राह मुस्तकीम है। मोहब्बत खुदा की हिदायत है। मोहब्बत मजहब है। मोहब्बत मुसहफ है। मोहब्बत खुद रास्ता है, खुद ही सिमत है और खुद ही मंजिल, खुद ही राही। मोहब्बत आका है, ऐसा आका जिसका हुक्म कायनात के जर्रे जर्रे पर चलता है। मोहब्बत माँ है, जो पैदा हुआ है वो मोहब्बत की वजह से पैदा हुआ है। मोहब्बत परियों की कहानी है, न कोई किताब, ये किसी पेपर पर सब्त दस्तखत नहीं, ना इजाब व कबूल करते जोड़ों का कोई अहद है। मोहब्बत दरख्त है, ऐसा दरख्त जिसकी शाखें टाइम एंड स्पेस, जमान व मकान की हदूद से भी आगे निकली हुई हैं और जिसकी जड़ें इतनी गहरी हैं कि अजल से जा जुड़ी हैं। मोहब्बत राज है, मगर खुला राज, एन ओपन सीक्रेट। इस दुनिया में नजर आ रहा ये सब कुछ है या नहीं है, हकीकत है या शराब है, इस पर कोई भी हतमी राय नहीं दी जा सकती। मगर मोहब्बत का होना तो तय है, मोहब्बत की हकीकत तो हर शख्स से बाला है। कायनात की सबसे वाज़ह मगर इसके बावजूद सबसे छुपी हुई ताकत का नाम है मोहब्बत। मोहब्बत जोश है, होश नहीं। मोहब्बत बेखुदी है, खुदी नहीं। मोहब्बत दलील नहीं, मुंहज़ोर एहसास है।
दलील तो नफे के पीछे जाती है, सेल्फ इंटरेस्ट को देखती है। दूसरी तरफ मोहब्बत जो सब लुटाने पर हर दम तैयार और सब लुटाकर भी बदले में कुछ नहीं मांगती। मोहब्बत किसी उस्ताद से डर डर कर पूछा कोई सवाल नहीं, तेज धार तलवार है जिसे न शोहरत की परवाह है न बदनामी का डर है। मोहब्बत दीवानगी है, मोहब्बत अनोखी स्कीमें कपड़े तार तार पहाड़ों में घूमती, जहर को पीती और फना को गले से लगाती है। मोहब्बत मुश्क है, छुपती नहीं, पूरी तवज्जो खींचती है। मोहब्बत घना तनावर शजर है और आशिक उसके साए। मोहब्बत का पांच हवास की जद में आने वाली इस तुम्हारी दुनिया से कोई लेना देना नहीं। ना वो छह सिमत के तराशे तुम्हारे तस्वुर मकान से कोई काम रखती है, ना कल परसों में बटा तुम्हारा जमां उसके लिए कोई हकीकत रखता है। मोहब्बत का तो बस एक गोल है, एक मकसद, हर उस तजर्बे को जीना कि जो महबूब से करीब कर दे। मोहब्बत हीरा है और महबूब कान। मोहब्बत और महबूब ऐसे हैं जैसे जिस्म और रूह। वक्त जहां से आगाज हुआ था ये वहां से एक साथ हैं, शाना बशाना कदम ब कदम। मोहब्बत खालिस तरीन शराब है, ऐसी शराब जिस पर शाहों ने अपने तख्त लुटा दिए। वो आशिकों की महफिल का हिस्सा बनने के लिए रेशम और कम ख्वाब के बिस्तरों को तर्क कर रहा है। वो महफिल कि जहां मोहब्बत का जाम पिया पिलाया जा रहा था। मोहब्बत चमकता नूर है, मोहब्बत खुफिया दरिया है, खालिस और हमेशा रवां। मोहब्बत जलती आग है जो कभी बुझती नहीं। मोहब्बत नर्म और नाजुक तबीयतों का खेल नहीं है, ये तो मंझे हुए पहलवानों का पेशा है। तुम्हें पता है कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा आजाद, सबसे ज्यादा खुद मुख्तार मखदूम कौन है? वो जो मोहब्बत का खादिम हो गया। मोहब्बत तुम्हारी इस मादी दुनिया से जुड़ी कोई चीज नहीं है, ना ये किसी और दुनिया के ख्वाब से चिमटा मजहर है। मोहब्बत दोनों दुनियाओं को छोड़ देने का नाम है। मोहब्बत महबूब से मिलने की तमन्ना नहीं, मोहब्बत तो वसल में जुदाई की आग में तपकर कुंदन बन जाती है। मोहब्बत कागज पर लिखा हुआ कोई लफ्ज नहीं कि कागज पर लिखा लफ्ज तो मिट भी जाता है। मोहब्बत किसी पत्थर पर कंधा कोई इबारत नहीं कि पत्थर तो टूट भी जाते हैं। मोहब्बत तो वो गजल है जो दिल के कागज पर लिखी जाती है और वहां से ये कभी नहीं मिटती। आशिक हुए बिना तुम इश्क समझ ना पाओगे, मोहब्बत की तशरीह नहीं हो सकती, मोहब्बत का सिर्फ तजर्बा हो सकता है। मोहब्बत को एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, मगर मोहब्बत वो गुण है जो हाथ आ गया तो कायनात की हर चीज को तुम एक्सप्लेन कर सकते हो। जो इश्क की जुस्तजू में गया वो बदल गया। इश्क की राह का कोई भी मुसाफिर कभी नाकाम लौटा नहीं है। जिस दिन जिस दम तो मोहब्बत के मुतलाशी हो गए, तुम्हारा अंदर तुम्हारा बाहर, तुम्हारा जाहिर तुम्हारा बातिन बदलना शुरू हो गया। मोहब्बत ना मुख्ततम बेकिनार की तरफ से है और यौम कयामत तक वहीं से ही आती रहेगी। जो मोहब्बत की जुस्तजू में खो गया वो हयात व ममात की कैदी इस मुख्तसर व महदूद व मुकय्यद जिंदगी से मावरा हो गया। जब इश्क का चिराग जलता है तो आशिक एक बेबस परवाने की तरह उसका तवाफ करने लग जाता है। ये जो परवाने के जिस्म पर जलने का दाग है, ये उसी अबदी मोहब्बत की जुस्तजू का ही एक निशान है। भूख से मर रहे आशिक की एक ही खुराक है,
इश्क, इश्क का नूर है जो हर लम्हे को अजीम बना रहा है। अंधेरा है या रोशनी, ये दोनों ही मोहब्बत का रक्स है। इश्क और आशिक लाजमान है, टाइमलेस और नाकाबिले जुदाई है, अनसेपरेबल। याद रखो, तुम कैसे मोहब्बत करते हो इसी पर ही इस बात का इनसार है कि खुदा कैसे तुम्हारे साथ चलेगा। तुम मोहब्बत को समझते हो, ये तुम्हारा ख्याल है, मगर तुम में इससे कहीं ज्यादा मोहब्बत है जितना तुम समझते हो कि तुम में है। तुम्हारे दिल के अंदर एक मकाम है, एक पॉइंट जिसमें मोहब्बत का समंदर मौजसन है, ठाठे मारता समंदर। मोहब्बत का बीज दिल की जमीन में बो तो सही, तुम्हारा दिल इश्क के सुरूर में झूम उठेगा। सुनो, जब कभी इश्क तुम्हारे दिल के घर पर आकर दस्तक दे तो दौड़ो और एहतराम से उसे अंदर ले आओ। मगर याद रखना कि इससे पहले खिरद के सब दरवाजे बंद कराना मंतक का एक भी जर्रा मोहब्बत को आलूदा कर देगा। बिल्कुल वैसे ही जैसे बाद सबा की सारी ताजगी सारी जिंदगी धुंध छुपा देती है। मंतक रीजन की सुनोगे तो यही जवाब मिलेगा कि मोहब्बत की मंजिल को नहीं पाया जा सकता। मगर आशिक के लिए मोहब्बत की नेमतें इतनी हैं कि गिन न सकोगे। जहन जब तक ये फैसला करेगा कि मोहब्बत की तरफ पहला कदम बढ़ाए, उतनी देर में दिल सातवें आसमान को पार कर चुका होता है। मोहब्बत तो दूर है, खुद जलवा खुद नाजिर ही। मैं क्या कहे जा रहा हूँ, मुझे बोलने से रुकना होगा, क्योंकि मोहब्बत तो खामोशियों में बोलती है। मर्ज़ इश्क दुनिया के हर मर्ज से जुदा है, मोहब्बत तो खुदा के राजों का कुतुब नुमा है। जो दुख में ज्यादा डूबा उसी में मोहब्बत का नूर ज्यादा चमका। मोहब्बत तो दुख दर्द को साथ लेकर चलती है, लेकिन मोहब्बत की ये हालत हर एहसास से अजीम एहसास को पैदा करती है। मोहब्बत मसीहा है, तुम्हारा हर दर्द नए दर्द को जन्म देता रहेगा उस वक्त तक कि जब तक मोहब्बत सांस बनकर तुम में न चलने लगे। जब मोहब्बत सांस की तरह तुम्हारा हिस्सा बन जाती है तो जैसे तुम्हारे जिस्म की बू तुमसे अलग नहीं होती और अपने जिस्म की बू से तुम पहचान लिए जाते हो, मोहब्बत भी ऐसे तुमसे अपना इजहार करती है। गरूर और तकब्बुर बीमारियां हैं और मोहब्बत इसकी दवा। इश्क वो डॉक्टर है जिसके पास हर मर्ज की दवा है। मोहब्बत हमारा अफलातून है, मोहब्बत हमारा लुकमान हकीम। मोहब्बत शराब है और हर नशा जब उतरता है तो उसका हैंगओवर होता है, मगर मोहब्बत वो नशा है कि जिसके हैंगओवर का बेहतरीन इलाज भी खुद मोहब्बत है। ये अल्लामा उल्मा मोहब्बत नहीं सिखा सकते। मोहब्बत कुछ नहीं, एक अब्दी खुशी है, एक रहम दिली है। खैर और शर के तुम्हारे नजरिए बस तब तक हैं जब तक तुम जिंदा हो, तुम्हारा दिमाग जिंदा है। मोहब्बत की ऐसी कोई हदें नहीं है। जब भी कभी तुमको कोई तेवरी चढ़ा गुस्सीला उदास चेहरा नजर आए तो जान जाना ये किसी आशिक का चेहरा नहीं है। मोहब्बत में कोई उरूज नहीं, कोई जिवाल नहीं, कोई आज अच्छा कल बुरा नहीं होता। मोहब्बत में कोई लीडर नहीं होता, कोई पीर न कोई मुरीद। आशिक पहाड़ है, कोई मुर्दा घास नहीं जो वादी में पड़ी सूख रही हो। अगर ये सच है कि मोहब्बत से असूल जन्म लेते हैं तो ये भी सच है कि मोहब्बत करने वाले किसी असूल किसी कानून को खातिर में नहीं लाते। किसी ने मुझसे पूछा मोहब्बत क्या है, मैंने कहा एक्सप्लेनेशन न मांगो, वजाहतें न ढूंढो, मुझ में तहलील हो जाओ, जान जाओगे कि मोहब्बत क्या है। दोस्त,
किसी से मोहब्बत के बारे में पूछ मत। मोहब्बत के बारे में पूछना है तो खुद मोहब्बत से पूछ। कामिल इस जहान में कुछ है तो वो है मोहब्बत, बाकी सब अज्जा हैं, कुल है मोहब्बत। मोहब्बत बहरे बेपाया है, इंसान तो बस उसमें मौजूद एक कतरा है। जिस भी चीज से शिद्दत से तुम्हें मोहब्बत है, जब वो बुलाए तो उसकी तरफ भाग कर जाओ। जहां भी तुम हो, जो भी तुम करते हो, हमेशा स्टेट ऑफ लव में रहो, हालत मोहब्बत में रहो। मोहब्बत के बिना इबादत बोझ है, रक्स बेहंगम हरकत है, नगमा शोर है, आसमानों से बरसे बारिश के सारे कतरे समंदर में पानी हो जाते हैं। ये मोहब्बत है जो कुछ पे नजरे करम करती है तो वो मोती बन जाते हैं। ये चमकते दमकते सितारे मोहब्बत के बिना जल जाते, गहना जाते, फना के घाट उतर जाते। मोहब्बत समंदरों को यूं उबाल देती है जैसे चूल्हे पे चढ़ी देगची हो। मोहब्बत पहाड़ों को रेत के जर्रों में तहलील कर देती है। मोहब्बत से तुर्श शीरी हो जाता है, कांटा फूल बन जाता है, सिरका शराब में ढल जाता है, आतिश नूर बन जाती है, शैतान फरिश्ता हो जाता है, दुख खुशी में ढल जाता है, बीमारी सेहत बन जाती है, गुस्सा रहम हो जाता है। मोहब्बत मुर्दे में जान डाल देती है, मोहब्बत शाहों को गुलाम बना देती है। मोहब्बत खुद को जाहिर करने के सैकड़ों तरीके रखती है। इश्क हर वक्त आशिक को छेड़ता है। तुम्हारी अना तुम्हारा कैद खाना है, तुम्हारा माइंड मेड सेल्फ जेल है, और इस जेल से रिहाई के लाख भी तरीके तुम आजमा लो, मोहब्बत के सिवा हर तरीका नाकाम है। जब तक मोहब्बत तुम्हारे सीने में जलती आग न बने, मोहब्बत हमेशा वफादार है। मोहब्बत तो मांगती ही एक चीज है, मुकम्मल तरीन वफादारी। बेवफा आशिक की तरफ तो मोहब्बत एक नजर तक नहीं डालती। भूखे प्यासे आशिक की भूख प्यास सिर्फ इश्क बुझा सकता है। याद रखो, मोहब्बत के बिना तुम बस एक खाली खुली मादे का ढेर हो। मोहब्बत के बिना इंसान को जिंदा इंसान कहना गलत है। मोहब्बत के बिना तो इंसान चलती फिरती लाश है और कुछ नहीं। अगर तुम अब तक मोहब्बत से खाली हो तो भागो और अपनी मोहब्बत को खोजो। मोहब्बत की अपनी आग बुझाओ, क्योंकि महबूब भी तुम्हारी मोहब्बत का प्यासा तुम्हारा मुंतजर है। तुम खाली लूहे का एक टुकड़ा हो। मोहब्बत है जो तुम में मकनातीस पैदा कर देती है, जिससे तुम उसके करीब होते जाते हो, जिससे मोहब्बत हो। और मोहब्बत को खोजने की भी क्या जरूरत है, तुम्हें बस एक ही चीज करने की जरूरत है, मोहब्बत। तुम बस जानते नहीं हो, वरना जहां तुम हो वही सच है, वही हतमी हकीकत है, वही जिंदगी है। कोई भी आशिक के जो इश्क में डूबा है, वो बेमोहब्बत तर्ज जिंदगी लाइफस्टाइल को कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। मोहब्बत पर भरोसा रखो, क्योंकि निजात चाहिए तो मोहब्बत के अलावा कोई और मकाम मकामे निजात नहीं है। दोस्त, मोहब्बत को ढूंढ मत, क्योंकि ये तुमने खोई ही नहीं है। मोहब्बत तो हर दम है, तुम्हारा होना ही मोहब्बत का सबूत है। मोहब्बत तुम्हारी शरियानों और वरीदों से भी ज्यादा तुम्हारे करीब है। ये बस तुम हो जो अपने और मोहब्बत के दरमियान दीवारें उठाते हो। तुम्हारा काम मोहब्बत की तलाश नहीं, मोहब्बत हो जाना है। मोहब्बत करने का कोई एक्ट नहीं, होने की एक हालत है। तुम बस वो दीवारें गिरा दो जो मोहब्बत के खिलाफ तुमने बना रखी है। दोस्त, अगर तुम सिर्फ एक बार अपनी अना से निजात पा सको
तो कायनात के सब राजों के राज आशना हो जाओगे। ये दुनिया जो तुम्हें नामालूम लगती है, जो तुम्हें एक भेद लगती है, मोहब्बत में इस दुनिया का हर राज तुम्हारे परसेप्शन के पर्दे पर नमूदार हो जाता है। खुद गर्ज अना से फासला बना के अगर तुम अपने हकीकी सेल्फ से एक बार मिल लोगे तो कायनात की सभी खुदाई ताकतें तुम्हारी गुलाम हो जाएंगी। तुम्हारी अना एक दरिंदा है, इसका शिकार कर लो तो तख्त सुलेमान तुम्हारा है। खुद को समझो, तुम जन्नत की एक पाक रूह हो। सोचो ना, क्या ये इंसाफ है कि जन्नत सी जिंदगी को जहन्नम में ढाल लिया जाए। तुम खुशी के एक परंदे हो, एग्जिस्टेंस का मोजसा हो। क्या ही जुल्म है कि खुद को खुद ही कैद किए बैठे हो। इस स्याह गार से निकल भागो, इस जिंदा को तोड़ दो, जिंदा के जिसे तुम मादी दुनिया कहते हो। खुद देख लोगे कि तुम हो सूफी, तुम हो जिंदगी का सर चश्मा। दोस्त, हौसला ना हार, सुख हमेशा दुख के बाद आता है। मोहब्बत तुम्हारा लिबास है, इसको छोड़कर किसी और लिबास और जेवर में न पड़ना। मोहब्बत तुम्हारा दिल खोलेगी। हाँ, मोहब्बत के सफर पर निकलोगे तो थकन भी होगी, पांव भी शल होंगे, लेकिन फिर वो लम्हा भी आएगा कि जब तुम उड़ने को तैयार होगे। मोहब्बत किसी चीज पर बुनियाद नहीं रखती, ये तो बेपाया समंदर है जिसका ना शुरू है ना खत्म। जब तुम मोहब्बत हो जाते हो, जिस्म, दिल, दिमाग और रूह अपना वजूद तक खो देते हैं। ये है हालत जो पाने की जुस्तजू करो। फॉल इन लव, मोहब्बत में गिरने जैसा उठना कोई नहीं। मोहब्बत हर सनवियत को मिटा देने वाली चीज है। मोहब्बत कभी खो जाए तो मायूस ना होना, जुस्तजू जारी रखना उस वक्त तक जब तक उसे दोबारा ना पालो। दस्तक दो, मोहब्बत जरूर दर खोलेगी। मोहब्बत में फना हो जाओ, मोहब्बत तुम्हें चमकते मुनव्वर सूरज में ढाल देगी। मोहब्बत में गिरो, मोहब्बत तुम्हें आसमानों तक ले जाएगी। कुछ ना हो जाओ, मोहब्बत तुम्हें सब कुछ कर देगी। मोहब्बत में खुद को फना कर दो, खुद गर्ज अना को मोहब्बत के शोले में जला दो। तुम्हारी जिंदगी का सबसे बड़ा दुख, सबसे बड़ा पाप, सबसे बड़ा गुनाह बस एक है, मोहब्बत के बिना जीने को कबूल कर लेना। अपनी जिंदगी को मोहब्बत के जलते शोलों में झोंक दो ताकि तुम बेमोहब्बत जिंदगी के कर्ब से बच जाओ। ये शहर आशिकां है, इसे देखो तो सही, यहाँ आशिक खुद को इश्क की आग में जला रहे हैं। इसी शहर आशिकां के हर घर को देखो, तुम्हें इश्क के दागों से सजे घर नजर आएंगे। काश मैं तुम्हें इश्क की आग में जलने का लुत्फ समझा सकता। मेरे अंदर एक ऐसी आग जल रही है, उस पर चीखूं या ना चीखूं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इश्क की आग अपना काम जारी रखे ही हुए है रात दिन। लोग दलीलों से अपने नकाब तराशते हैं, मगर आशिक का दिल तो मोहब्बत की आग में जलकर हर नकाब से खाली हो चुका है। मोहब्बत आई और मेरे जिस्म में खून बन गई, ये मेरी रगों में दौड़ती है। जिस तरफ भी मैं देखता हूँ एक चीज मुझे नजर आती है, मेरे जिस्म के रुएं रुएं खुलिए खुलिए पर एक ही लफ्ज लिखा है, मोहब्बत। जितना भी मैं तुमको नजर आता हूँ ये बस एक खौल है, एक शेल। असल चीज जो मैं हूँ वो तो है मोहब्बत। हाँ, मैं मोहब्बत से भरा हूँ, जो सुनता हूँ मोहब्बत का नगमा सुनाई देता है। यूं लगता है मेरा दिल मोहब्बत में पिघल गया है और इसी पिघले हुए दिल के पानी में मेरा वजूद तैर रहा है। मोहब्बत ने मुझे वो पारस बना दिया कि जिस भी चीज़ को छू लूँ वो मोहब्बत बन जाती है। मुझे तो अब इश्क से ही इश्क हो गया है।
आई एम इन लव विद लव, और इश्क भी मुझ पर आशिक है। मेरा जिस्म मेरी रूह की मोहब्बत का गिरफ्तार है और रूह मेरे जिस्म पर आशिक है। मैंने मोहब्बत के लिए अपनी बाहें खोल दी और मोहब्बत ने मुझे किसी बेकरार आशिक की तरह गले से लगा लिया। मोहब्बत मेरे कानों में सरगोशी करती है और कहती है, शिकार हो जाना, शिकारी न बनना। मेरे लिए खुद को बेवकूफ बना लो, सूरज बनने की कोशिश न करो, खाक के जर्रे हो जाओ। हर दर हर घर छोड़ दो, मुझ में बस जाओ। शम्मा बनने का खपत ना पालो, परवाने बन जाओ। फिर ही तुम जानोगे मोहब्बत का मजा क्या है, फिर ही समझोगे मोहब्बत में ताकत कितनी है। मेरा दिल ऐसे धड़क रहा है जैसे मेरे सीने से निकल भागेगा। मेरा एक एक खुलिया जैसे उसको पर लग गए हों। मैं आशिकों की महफिल में पहुंच गया हूँ। ये दुनिया रक्स में है और मैं भी इसके साथ ही रक्सा हूँ। दोस्त, कभी मोहब्बत की सिरात मुस्तकीम से भटकना मत। मोहब्बत की जस्तजू है तो फिर इश्क का हर फर्ज निभा। कोई आशिक इश्क की राह पर इश्क के फर्ज निभाए बिना आज तक नहीं चल सका है। एक बार जब तुम्हारा दिल, जब तुम्हारी रूह मोहब्बत से लबरेज हो गई, फिर तुम कुछ ना भी करोगे, कुछ ना भी बोलोगे, तो मोहब्बत का पैगाम तुम्हारे होने से, बस सिर्फ होने से फूटता रहेगा। मोहब्बत में दीवाने, वहशी और शराबी हो जाओ। अगर तुम संभल कर चलने वाले हो तो मोहब्बत तुम्हें कभी नहीं ढूंढ सकेगी। मोहब्बत तो दीवानों, वहशियों और मस्त हालों को ढूंढती है। मोहब्बत की शराब पी और गर्क हो जा, सब मिट जाए, बस मोहब्बत बाकी रह जाए। शराब इश्क पी और इतनी पी कि तेरी जबान चुप हो जाए। तुम आशिक हो और इश्क मैखाना है, वो मैकदा जहां होश वाले नहीं बेखुद पाए जाते हैं, वो जगह के जहां होश वालों का दाखला ही मना है। डोंट बी सोबर हियर। जब मोहब्बत शराब बनती है और तुम उसे अपने अंदर उंडेलते हो तो अंधेरा बसीरत बन जाता है, जुल्म रहम का रूप भर लेता है और खाक खुशबू बन जाती है। मोहब्बत के लिए जो भी कर सकते हो कर गुजरो। मोहब्बत में कुछ करने ना करने का खौफ खो जाता है। मोहब्बत में खुद को महफूज तसव्वुर करने की कैद खत्म हो जाती है। ये वो मकाम है जहां झिझक नाम की कोई चीज नहीं रहती। बी रेकलेस, हर एक को रोक रोक बताओ कि तुम मोहब्बत हो। अब क्या पर्दा, ये जो तुम्हारा बाहर है, ये जो तुम्हारा अंदर है, ये सब एक है। झिझक कैसी, शर्म कैसी, हिचकिचाहट क्या। ये राह इश्क है, यहां सच्चे चलते हैं और आजी से चलते हैं। इस राह पर तुम्हें वो लोग मिलेंगे जो तुम्हारा हाथ पकड़ेंगे और तुम्हें इश्क के रूबरू जा बिठाएंगे। ये सफर है, इसे करो। ये मोहब्बत का सफर ही वाहिद सफर है, बाकी सब कैद खाने हैं। ये सफर वो सफर है जो तुम्हें तुम तक ले जाएगा। मोहब्बत तुम्हारी रहबर है उस रास्ते पर जो मुश्किलों से भरा है। जब इश्क को पूरे दिल से ढूंढोगे तो तुम एक ऐसी गूंज बन जाओगे जो कायनातों में गूंजेगी। फॉल इन लव, और यूं गिरो के हर ताल्लुक से मोहब्बत तुम्हें तोड़ दे। जो भी इंसान दुख और तकलीफ के नीचे मौजूद मोहब्बत को ढूंढ लेता है, वो फना के खला में खो जाता है और हजारों रूप में खुद को देखता है। ये जमान और मकान के दायरे जो हैं, इनसे निकल आओ और एक ही दायरे में कूद पड़ो, मोहब्बत के दायरे में, और उसमें खो जाओ जैसे सूरज की रोशनी में बादलों के टुकड़े खो जाते हैं। मोहब्बत तुम्हें इस कायनात की हर चीज के साथ एक कर देने वाला कनेक्शन है। मोहब्बत हुस्न है। जब मोहब्बत में खो जाते हो तो तुम्हारा हर काम हसीन हो जाता है। तुम्हें जिंदगी में जो भी कुछ करने से मोहब्बत है वही करो। ये चीज तुम्हें मोहब्बत के समंदर में गर्क कर देगी।
मोहब्बत को अपने पैमाने भरने दो जैसे सूरज की किरणें जमीन का जाम भरती हैं। अपनी रूह के रूए रूए से मोहब्बत को बहने दो। ये तुम्हारे हर पछतावे को, हर एहसास से गुनाह को बहा ले जाएगी और उम्मीद का दिया तुमने रोशन कर देगी। मोहब्बत दीवाना करती है, करने दो। बेइज्जत करती है, करने दो। पागल बनाती है, बनाने दो। ये जो तुम्हारे होश वाले हैं, सोबर हैं, ये सारा दिन इसी फिक्र में रहते हैं कि कुछ गलत बोल ना दें, कुछ गलत कह ना दें, कुछ गलत कर ना बैठें। तुम अपनी जिंदगी का जौहर मोहब्बत में ढूंढो। तुम्हारे अंदर एक खजाना है, उसी की तलाश करनी है। तो मोहब्बत को रहबर बना लो। मोहब्बत हर चीज की अलकेमी है। बेकीमत तांबे को भी जब मोहब्बत छूती है, उसे चमकता सोना बना देती है। कोई आकर तुमसे पूछे कि मोहब्बत क्या है, तो उसे कहना, अपनी विल पावर, अपनी कुव्वत इरादी को छोड़ देना है मोहब्बत। तुम अगर अपनी विल पावर को छोड़ नहीं सकते, तो यकीन मानो तुम में विल पावर है ही नहीं। अगर वो तुमसे पूछें कि तुमने दुनिया को क्या दिया है, उन्हें कहो, बस मोहब्बत। आशिक और दे भी क्या सकता है। आशिक शाहों का शाह है, दोनों जहान उसके मातहत हैं। बादशाह को इससे क्या गरज कि उसके कदमों में कौन से खजाने पड़े हैं। टाइम एक कैद है और सिर्फ इश्क और आशिक हैं जो इस टाइम से, वक्त से मावरा जा सकते हैं। सब कुछ मोहब्बत को सौंप दो, बाकी सब धोखा है। आशिकों की महफिल में कोई नशेब नहीं, कोई फराज नहीं, कोई सयाना नहीं, कोई अहमक नहीं, कोई आलिम नहीं, कोई जाहिल नहीं। ये खास लोगों की महफिल नहीं। यहाँ कीलो काल की बड़ी बड़ी बहसें हराम हैं। किसी डिग्री, किसी कॉलेज की तालीम यहाँ ज़रूरी नहीं। यहाँ कोई आका नहीं, कोई गुलाम नहीं, कोई पीर नहीं, कोई मुरीद नहीं। ये तो धुत शराबियों की महफिल है, जहाँ दीवाने और होश से बेगाने बेहंगम नाच रहे हैं। ये है आशिकों की महफिल। आशिकों की महफिल में मौसीकी थमती नहीं। इस महकदे की दीवारें नगमों से बनी हैं, यहाँ फर्श रक्स है। इश्क के आगे दलील बेबस है। राह इश्क राह मन तक नहीं। इस मैकदे का दरवाजा है तबाही, वही इससे गुजरेगा जो सब लुटाने पर तैयार होगा। जीना चाहते हो तो इश्क में मर जाओ, हमेशा हमेशा की जिंदगी चाहते हो, इश्क में तहलील हो जाओ। आशिक का दुख जुनून की भट्टी में पक कर ऐसा कुंदन बन जाता है, जहां से आशिक गुजर जाएं तो दास्ताने छोड़ जाते हैं। आशिकों के नौहे महबूबा के दर को खोलने वाली कुंजी है। आशिक अपने जख्म जख्म हाथों से इश्क की टोकरी बनाते हैं। अदम वजूद की सरजमीन पर आशिक अपने खेमे बनाते हैं। इस मुतशद्दद दुनिया में अमन की खुफिया बस्तियां हैं, जहां सिर्फ आशिक की रसाई है, जहां वो हुस्न के साथ कलाम करते हैं। आशिक तो पहले ही मोहब्बत के मीठे पानियों में डूबे हैं, सो जो पहले ही इश्क की मिठास में पैवस्त हैं, उनके लिए मिस्र, चीन और हिंदुस्तान की शक्कर क्या मानी। सूफी का हतमी आखिरी पैगाम बस इतना है, मोहब्बत का नगमा गुनगुनाते रहो। जब मोहब्बत तुम्हें मिल जाएगी, तुम्हें तुम मिल जाओगे। जब मोहब्बत का इल्म तुम्हें मिल जाएगा, तो दिल का सुकून तुम्हें मिल जाएगा। यहाँ वहाँ ढूंढना छोड़ो, मोती तुम्हारे अंदर है। दोस्त मोहब्बत का मुकद्दस मतलब पूछते हो, तो यही है मोहब्बत का मुकद्दस मानी। खजाना बाहर नहीं, तुम्हारे अंदर है।